सारा पुराना सामान मिलता है। यहाँ ठेले वगैरह ये सब चीज़ें, यहाँ भी लुंडा लगा हुआ सारा। यहाँ हर चीज़ मिलती है, बेसन हो गया, टीवी हो गया, पुराना सामान, परिंदे हो गए, मछलियाँ हो गई। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है? मैं भी ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और जैसा कि आप लोगों को पता है, जुम्मा है, और जुम्मे वाले दिन ही मेरा ब्लॉग स्टार्ट होता है, क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिलता काम की वजह से पूरे हफ्ते में। फिर जुम्मे वाले दिन टाइम मिलता है, क्योंकि जुम्मे वाले दिन छुट्टी होती है। तो अभी हो गया जुम्मे की नमाज़ का टाइम, बिल्कुल अभी नहा के कपड़े वपड़े पहन के, अभी बिल्कुल समझ लो बाल भी नहीं सूखे, तो मैं जा रहा हूँ जुम्मे की नमाज़ पढ़ने, क्योंकि 5 मिनट हैं। फिर अभी चलते हैं नमाज़ पढ़ने, फिर आके मिलते हैं आपको नमाज़ पढ़ के, जुम्मे की नमाज़ के बाद। तो मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक। इस ब्लॉग को इसे स्टार्ट करते हैं। वेलकम माई यूट्यूब चैनल। तो मिलते हैं आपसे। फारिग हो गया था, अभी मैं आया हूँ थोड़ा सा काम से। ये 12 नंबर का बाज़ार, यहाँ सारा पुराना सामान मिलता है। यहाँ ठेले वगैरह ये सब चीज़ें। असंभव, असंभव। यहाँ भी लुंडा लगा हुआ सारा। यहाँ हर चीज़ मिलती है, बेसन हो गया, टीवी हो गया, पुराना सामान, परिंदे हो गए, मछलियाँ हो गई, सब चीज़ें मिलती हैं यहाँ पर। प्राइस देख रहे हो कितना लगा हुआ है अभी, सारी चीज़ें मिलती हैं यहाँ पर। सोच है आपकी 12 नंबर का बाज़ार है, इतना सामान मिलता है यहाँ पे, सारी चीज़ें। पर आने और जाने वाले रोड पे दोनों पे रश रहता है, दोनों रोडों पे। फर्नीचर की मार्केट भी है इधर, सारी चीज़ें मिलती हैं। ये सामान रखा हुआ फुटपाथ के ऊपर, ये पेट्रोल बेच रहा है बहुत लोग। ये फर्नीचर का सामान रखा हुआ फुटपाथ के ऊपर, सारी चीज़ें रखी हैं। ये मछलियाँ बेच रहा। कभी भी सस्ता सामान लेना हो ना, यूज़ हुआ हुआ, तो वो 12 नंबर में मिलेगा आपको जुम्मे वाले दिन। जुम्मे वाले दिन ये पूरा बाज़ार लगता है। पढ़ी है मैंने, सलाम हो रहा है इसमें। मुझे याद है थोड़ा काम असल में, अब मैं जा रहा हूँ सीधा घर। गाइस घर में आ चुका हूँ बिल्कुल, अभी दरवाज़ा बंद कर रहा हूँ, क्योंकि 12 नंबर में काम था इसलिए गया था। अभी मैंने आप लोगों को ये चीज़ें दिखाई। कभी भी पुराना सामान लेना हो ना तो 12 नंबर चले जाओ, यूज़ हुआ हुआ कुछ भी। तो अभी खाते हैं खाना, फिर खाने के बाद देखते हैं क्या प्रोग्राम में कहीं चलना। तो गाइस खाना वाना खा के बिल्कुल अभी फारिग हूँ। अभी हो गया असर का टाइम, नमाज़ है, तो अभी जा रहा हूँ मैं असर की नमाज़ पढ़ने। फिर देखता हूँ कहाँ चलता हूँ, क्योंकि टाइम तकरीबन 4:45 हो रहा है नमाज़ का टाइम। नमाज़ पढ़ के टाइम नहीं बचता ना, मुझे पे 1 घंटा रह जाता है। तो ऐसे थोड़ा सा राउंड मारूँगा, फिर घर आ जाऊँगा वापसी। नमाज़ पढ़ के मैं फारिग हो गया था। गाड़ी हो रही थी गंदी बहुत ज़्यादा, ना गाड़ी की सर्विस ही करवा लूँ, बहुत दिन हो गए करवाए, 1 महीना हो गया। गाड़ी करवा लूँ सर्विस, टाइम तो है वैसे भी, कहीं जाना ही नहीं है। तो गाड़ी वॉश हो रही है हमारी। घर से अभी कॉल आई है, घर पे मेहमान आ रहे हैं, जल्दी पहुँचना है गाड़ी वॉश करवा के, मगरिब का टाइम भी होने वाला है। जैसी गाड़ी धुलती है फिर निकलते हैं यहाँ से। ये 15 मिनट रहेगा नमाज में, जैसी गाड़ी वॉश होती है फिर निकलते हैं। अभी घर से अम्मी का फ़ोन आया कि घर पे मेहमान आ रहा है, पता नहीं कौन आ रहा है। थोड़ा बहुत सामान लेके घर पे पहुँचूँ फटाफट, मगरिब का टाइम भी हो गया। गाड़ी जैसी धुलती है वैसे निकलता हूँ फिर यहाँ से।
ये कोई सरफ जैसी चीज़ है, ये मारते हैं गाड़ी पर धोने के लिए। ये लगाया ना चाचा पाइप, इसके पीछे टंकी लगी हुई है, वो टंकी नज़र आ रही होगी सामने, वो लगी हुई है, इससे निकलती है ये ऑयल लग रहा है इससे। पोय ऑयल, पोय ऑयल, डीजल है पोय ऑयल। बिल्कुल रेडी हो गई गाड़ी, अभी गाड़ी बिल्कुल रेडी हो गई है। अभी मैं चलता हूँ घर पर, नमाज़ पढ़ता हूँ पहले मगरिब की, फिर घर पर, ठीक है। नमाज़ भी फिर नमाज़ पढ़ते हैं, फिर चलते हैं घर पर। तो गाइस मेहमान वगैरह जा चुके थे, अबू के खाला साथ भाई आए हुए थे अपना। अरे कहना क्या चाहते हो? उनकी वाइफ आई हुई थी, किसी काम से आए हुए थे अबू के पास। तो मैं जब से घर में था, सो गया था थोड़ी देर, खाना वाना खा के अभी फारिग हुआ। फिर अभी मैं जा रहा हूँ दोस्तों में चलता हूँ, क्योंकि टाइम हो रहा था तकरीबन 12:30। सर्दियाँ टाइट आ गई हैं, जैकेट वैकेट पहन के, जूते वूते पहन के निकलता हूँ रात में। इन छोटे मोटे प्रोग्रामों से कितना कमा लेते हो? क्योंकि रात में ठंड होती है, होटल पर बैठते हैं ना, चाय वाय पीने जाते हैं। तो अभी चलते हैं दोस्तों में, वापसी आके व्लॉग को एंड करते हैं। डबल कर कैसे हैं आप लोग? भोजन के आविष्कार रुक नहीं रहे हैं। पिज्जा बर्गर तक ठीक था, लेकिन जब से ये मैगी, एक तो मैगी ना डिस्ट्रैक्ट की तरह है, सब बना लेते और सबको लगता है उनसे बढ़िया कोई बना नहीं सकता। भाई आधा किलो कितने की? आधा किलो। मज़ेदार मज़ेदार। तो गाइस घर में आ चुका हूँ, दोस्तों में उसके बर्गर लेने चले गया था, भूख लग रही थी ना, तो शाम में खाना खाया था तकरीबन 9 बजे। तो अभी धुंध देख रहे हैं कितनी हो रही है, सर्दी कैसे हो रही है धुंध। सब चलते हैं घर पे, इस ब्लॉग को एंड करते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन लाजमी दबाएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।